जो आवाज़ आ रही है ये आवाज़ आ रही है। तो चलिए इसे हम खोल लेते हैं। खोल कर दिया है। अब नोक फ्लास से इसको जो है घुमा करके बाहर करेंगे। नोक फ्लास रुक जाओ जन। तो फ्रेंड इसको जैसे हम पिस्टन को पीछे करेंगे फिर इसको हम इस तरीके से पुश करेंगे, इस तरीके घुमाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से घूमना चाहिए। अगर इस तरीके से घूम रहा है तो आपका जो केम रॉकर है बिल्कुल परफेक्ट है। जब हमने टाइट कर दिया और एक्सीलेटर लीजिए। जो नॉइज आ रही थी खिटपिट फिट वो सारी आवाज़ खत्म हो गई है और बिल्कुल स्मूथ साउंड हो गया है। ठीक है फ्रेंड। हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे आपके चैनल में राकेश बाइक रिपेयरिंग में। तो फ्रेंड इस गाड़ी का जो है अभी हाफ इंजन इसमें जो है बांधा गया है और इसमें जो है नॉइस आ रही है कट की। किस तरीके से नॉइस आ रही है अभी मैं आपको सुनाऊंगा। फिर मैं स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि काहे की आवाज़ है। ठीक फ्रेंड, देखिए आवाज़ आप आवाज़ सुन सकते हैं। एक्सीलेटर लीजिए। एक्सीलेटर लेने से ये देखिए खटखट जो आवाज़ आ रही है ये आवाज़ आ रही है। तो चलिए इसे हम खोल लेते हैं। खोल करके आपको दिखाते हैं कि किस चीज़ की आवाज़ है और कैसे सही किया जाए। और पुश रॉड होती है ये ज़रूर चेक करना है। इसमें क्या चेक करना है ये मैं आपको बताता हूँ। तो आप लोगों को इसमें क्या चेक करना है, यहाँ पे ये जो छर्रा लगा होता है यहाँ पे थोड़ा सा पेट्रोल डाल करके चेक करना है। तो चलिए इसमें ये चेक करेंगे। यहाँ पे जो है अगर पेट्रोल रुक रहा है तो समझ लीजिए पुश रॉड सही है। अगर पेट्रोल नहीं रुक रहा है तो आपकी ये पुश रॉड भी गड़बड़ है, इसको भी चेंज करने की जरूरत है। लेकिन इसमें कभी भी टाइमिंग चेंज खोले तो इस तरीके टाइमिंग मिला कर ये खोलें। और ये जो टी का निशान होता है ये इस कॉर्नर में ये देखिए आपको डॉट दिख रहा होगा, ये यहाँ पे डॉट लगा होगा, ये टी यहाँ पे होगा। ठीक फ्रेंड, ये यहाँ से यहाँ मैच होती है और ये वाला डॉट जो है यहाँ से यहाँ नहीं होता है, इधर साइड होता है, यहाँ से यहाँ मैच होता है। ठीक है फ्रेंड, अगर ये केम रखकर अगर टेढ़ा मेढ़ा होगा तो हम लोग स्पार्क प्लग खोल करके चेक कर सकते हैं कि अगर आपका जो पिस्टन है टॉप पे है तो समझ लीजिएगा ये गिरारी टेढ़ी है। अगर उधर से हमने चेक किया उधर से पिस्टन जो है टॉप पे है और ये जो है यहाँ से टेढ़ा मेढ़ा लगा हुआ है। इसको जो ये बिंदी वाला निशान ये आगे होना चाहिए था, ये पीछे साइड में है। ठीक है फ्रेंड, सब में इधर में चलो। इस तरीके से चेक करना चाहिए। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमने खोल दिया। ये वाला बोल्ट खोलेंगे और एक चीज़ और, ये जो है ये हमारे जो है उल्टा लगा हुआ है। ये उल्टा इसलिए लगा हुआ है क्योंकि ये जो है हिल नहीं रहा है। इसको क्या करेंगे, पहले हम पिस्टन को डाउन करेंगे क्योंकि अगर डायरेक्ट इसको घुमाएंगे तो हमारे वाल टेढ़े होने की संभावना है। तो इसको हमने अंदर कर दिया है। अब नोक फ्लास से इसको जो है घुमा करके बाहर करेंगे। नोक फ्लास रुक जाओ जन। तो फ्रेंड इसको जैसे हम पिस्टन को पीछे करेंगे फिर इसको हम इस तरीके से पुश करेंगे, इस तरीके घुमाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से घूमना चाहिए। अगर इस तरीके से घूम रहा है तो आपका जो केम रॉकर है बिल्कुल परफेक्ट है। ठीक है फ्रेंड, अब क्या करना है, अब हम उधर को जा करके टॉप को पूरा परफेक्ट करना है केम को। तो फ्रेंड कभी भी आप अगर टाइमिंग चेन का टॉप मिलाते हैं तो इस चीज़ का जरूर ध्यान दीजिएगा। ये जो नीडल है ये यहाँ पे सामने होनी चाहिए बिल्कुल फेस टू फेस, और ये यहाँ से प्ले होनी चाहिए। अगर ये यहाँ पे प्ले नहीं है तो समझ लीजिएगा कि आपका जो है पिस्टन का जो टॉप है वो परफेक्ट है, लेकिन जो केम का टॉप है वो परफेक्ट नहीं है। ये देखिए यहाँ से प्ले होना चाहिए और यहाँ से प्ले होने के बाद जो है हमारा पिस्टन जो है यहाँ से टॉप दिखना चाहिए और उधर से जो है पिस्टन हमारा ऊपर दिखना चाहिए। किस तरीके से ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए सामने जो पिस्टन हमारा दिख रहा है, अभी लाइट पड़े इसलिए से नहीं दिख रहा है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं फेस का डाल करके पिस्टन जो है टॉप पे होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड, तो फ्रेंड टाइमिंग चेन फंसाने के लिए हमको यहाँ से ये सामने होना चाहिए। ये देखिए यहाँ से जो है यहाँ सामने होना चाहिए और इसको जो है यहाँ पे सामने होना चाहिए और ये प्ले होनी चाहिए। अगर ये प्ले नहीं होगी तो आपकी जो है केम जो टॉप पे नहीं है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए हम टाइमिंग चेन लगाते हैं। तो इसको पूरा फिट कर लेते हैं। फिट करके मैं आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए थोड़ा जल्दी फिट कर लेते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो फ्रेंड्स
ये पूरा इंजन हमने फिट कर लिया है। अब हम आपको साउंड सुनाते थे इसका। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, इसको लूज़ रखिएगा, स्टार्ट होने के बाद इसको टाइट करेंगे। तो चलिए इसे हम इस तरीके से लगाते हैं और स्टार्ट करते हैं। ये देखिए जब हमने टाइट कर दिया। और एक्सीलेटर लीजिए, जो नॉइज आ रही थी खिट खिट वो सारी आवाज़ खत्म हो गई है और बिल्कुल स्मूथ साउंड हो गया है। ठीक है फ्रेंड, तो अगर आप लोगों की गाड़ी में प्रॉब्लम आती है तो आप लोग इस तरीके जिस तरीके बताए गए तरीके से आप लोग अपनी गाड़ी में टाइमिंग चेन डाल सकते हैं और उसको समझ सकते हैं कि ख़राब है कि नहीं ख़राब है। वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। मिलता है अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।